much, Karambir sir, for giving the introduction in a very nice manner. Nagma ma'am, thank you so much. Madhurima ma'am, thank you so much. And thank you so much to each one of you, whosoever is present here. Thank you to the Lucknow University whole management, the student staff, and each one of you who is present here. It's an opportunity for me to be with all of you and share my viewpoint. Especially whatever I'm going to share, it is all from heartfulness. As we are going to speak about the heartfulness practices, and yesterday also you have listened to the speaker that was all about the heartfulness practice, that is relaxation and meditation. Yukti, can you please share the screen? So our today's topic, how many of you are aware about today's topic? कितने बच्चे हैं आप में से जिनको पता है आज का टॉपिक क्या है? यू कैन जस्ट रेज योर हैंड, यू कैन सी इट ऑन द स्क्रीन इवन राइट नाउ. बट द फ्लायर वॉज शेयर विद ऑल द स्टूडेंट्स, तो आई थिंक एवरीबडी नोज, बट स्टिल दे कैन गिव देयर रिस्पॉन्स बाय राइटिंग द चैट बॉक्स. Can you just make it at 100? Because it's 80% now. Is it feasible? Okay, yes. Or make it 90. That's okay, I think. Because it's in PDF, ma'am. Yeah, okay. So today's topic, as we all can see in the screen, and as Madhurima ma'am has said just now, Nagma ma'am has just told us, it's already been shared with each one of you. And it is about the benefits of meditation and inner connect. Very good, Khushi. Wonderful. I can see you have written down in the chat, and there are some others also who are writing it down in the chat box. So it's a wonderful thing when we keep on participating. Otherwise, it's always one-way speaking. So it is not a classroom teaching. It would be wonderful if all of you participate. Yes. So yesterday the topic was related to stress management. You know, there is a special relationship between stress and meditation. So definitely I would be connecting you all with yesterday's topic a little bit, not much in detail, but yes, some part of the stress management related aspects we would be discussing today also. Next slide. So when we talk about meditation, what strikes to your mind? I know कई बार हम जब meditation की बात करते हैं तो कई बार बच्चे बोलते हैं, my students also sometimes they says, क्या मैम ये तो बूढ़े लोग करते हैं, हम तो बच्चे हैं अभी, हमें तो खेलने कूदने के दिन है, हम तो enjoy करना चाहते हैं, we go for parties and the you know dancing parties and all these things, movies and all. So what is there in meditation? Why we should do it, and especially let us just speak about it, or let's start thinking about it, what meditation is. Meditation, that means there is something which is related to or somewhat in synchronicity or in a rhythmic thing with medication. So medication is for health, we can say, and meditation is for mind, your soul. Yeah. So medication is for physical ailments, and meditation is for the mental well-being. It is for the emotional well-being, and eventually it leads us towards the spiritual well-being. So meditation की अगर हम बात करें तो heartfulness में हम एक चीज कहते हैं कि just bring your focus on the heart and think that divine light is present in your heart. ऐसा हम एक विचार लेते हैं कि मेरे हृदय में ईश्वर है, अल्लाह है, is there in my heart. हम सब हमेशा ऐसे ही मानते हैं कि वो हमारे हृदय में है. किसी ने सुना है कि भगवान जी हैं जो वो हमारे दिमाग में है या हमारी किडनीज में है? कभी भी नहीं सुना. इट इज नेवर सो, एंड नोबडी इज सेइंग लाइक दिस. सो बट हमने बहुत बार सुना है कि जो ईश्वर होता है, जो अल्लाह होता है, वो हमारे हृदय में होता है. इट्स ऑलवेज प्रेजेंट इन माई हार्ट. तो मेडिटेशन तो वैसे हम बचपन से ही कर रहे हैं. आई जस्ट मेड यू रिकॉल अबाउट समथिंग, जब आपकी मदर आपको बोलती थी छोटे में, बेटा ध्यान से पढ़ाई करो, ध्यान से खाना खाओ, ध्यान से सड़क क्रॉस करो, तो क्या ये मेडिटेशन नहीं है? यहाँ भी तो वो बोल रही है ना कि ध्यान से करो. सो ध्यान से करना का मतलब ये है कि जब आप कोई काम करें तो आपकी जो एनर्जी है, आपका जो फोकस है,
वो पूरा उसी चीज में है, राइट? सो मेडिटेशन मीन्स व्हेन वी आर कंटिन्यूअसली थिंकिंग अबाउट वन एस्पेक्ट, वन ऑब्जेक्ट, एक ही चीज के बारे में लगातार सोचना, उसी के बारे में लगातार इंट्रोस्पेक्ट करना, वो मेडिटेशन होता है. एंड मेडिटेशन इज एन आर्ट. यस, इट्स अ साइंस ऑल्सो. एंड टूडे आई वुड वॉक यू थ्रू सम साइंस रिलेटेड एस्पेक्ट्स ऑफ मेडिटेशन, राइट? सो युक्ति, नेक्स्ट स्लाइड. यस, सो वी वुड बी अंडरस्टैंडिंग अबाउट द साइंटिफिक पावर ऑफ मेडिटेशन. वॉट डज रिसर्च से? सो मेडिटेशन इज नॉट ओनली डन बाई सेंट्स, बट दिस इज अ साइंटिफिक अप्रोच. मेनी साइंटिस्ट्स टूडे दे आर फॉलोइंग इट. मेनी रिसर्च पेपर्स हैव बीन रिटन डाउन ओवर इट. मेनी यंगस्टर्स दे आर डूइंग रिसर्च. इवन इन MIT, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, Harvard University, many researchers, the young researchers, they are studying the effect of meditation on the work, how the people are improving their concentration while doing the meditation or after doing the meditation. So it has actually the scientific power. Meditation is not only, we are not speaking in the air, but it has some proofs, it has some evidences. So let us say what the research is saying and how we can know more about the scientific power of meditation. Next. So let us understand it from science point of view. There is a wonderful organization, you know, this is known as Heart Math Institute. Iski ek book bhi hai, agar time mile to aapko zarur padhna isko. Aur iske according kya hai, the heart is about 1 lakh times stronger electrically and up to 5,000 times stronger magnetically than the brain. अभी तो हमने brain को सब कुछ माना हुआ है, लेकिन हमें पता नहीं है जो scientific theory है या scientific secrets है जो हमारे heart के अंदर छुपे हुए हैं. Even Heart Math Institute के according, आपका जो heart होता है उसका अपना एक brain होता है, वो अपने तरीके से सोचता है. तो जब हम meditation करने लगते हैं तो हमारा जो heart होता है और उसका जो brain होता है उससे हम decision लेने लगते हैं. So you can see it, the heart is about 1000 times stronger. You know, this is about the electromagnetic waves. So kis tarah se jo hamara heart hai, wo mind se bhi zyada strong hai, and many thousand and lakhs times. This is what the Heart Math Institute says. And you know, jo hamare mood swings hote hain, kai baar hamare attitude problem hoti hai, feelings ki problem hoti hai, ya bahut baar hum aisa bol rahe hote hain ki hamara man nahi lag raha, hum kuch bhi nahi karna cha rahe, hamara man nahi lag raha hai. तो उसका रीजन क्या होता है? उसका रीजन ये होता है कि जो हार्ट होता है वो कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को या अपने फील्ड को इस तरह से वो इम्पैक्ट करती है, वो चीजें या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हार्ट को इस तरह से इम्पैक्ट करता है कि इसकी जो रिपरकशंस होती है वो बाहर दिखाई देने लगती है. दैट इज इन द फॉर्म ऑफ मूड स्विंग्स, आपके इमोशनल प्रॉब्लम्स, एटीट्यूडिनल एंड फीलिंग्स रिलेटेड प्रॉब्लम. सो ऑल दीज थिंग्स, व्हेन द हार्ट इज नॉट इन कोहेरेंस with the brain, or the heart is not fulfilled, whatever it want to do, it's not getting it, तो बहुत सारी problem होती है electromagnetic field से related. Next. Now we'll see how the heart, heart is actually radiating towards, or it is grasping the information through the different waves. तो कुछ neuro-electrical changes होते हैं. जब हम मेडिटेट करते हैं तो हमारे माइंड के अंदर कुछ न्यूरॉन्स जो होते हैं उनके अंदर डिफरेंट तरह की वेव्स जनरेट होती हैं. सो इट इज, आई एम नॉट जस्ट स्पीकिंग इन द एयर, बट दिस ऑल इज ऑन द बेस्ड ऑन सम रिसर्चेस व्हिच हैव बीन डन. तो हमारे पास, हमारे ब्रेन के अंदर चार तरह की वेव्स जनरेट होती हैं. जो लोग मेडिटेशन करते हैं या नहीं करते हैं, अब डिफरेंस की बात करते हैं, हाउ इज इट. नंबर वन इज बीटा वेव्स. बीटा वेव्स उन लोगों के दिमाग में होती है जो बहुत अलर्ट होते हैं, वर्किंग वर्कहोलिक पीपल होते हैं, बहुत ज्यादा काम करते हैं, एंड दे डोंट फील टायर्ड. उनको काम करते वक्त थकान नहीं होती. उनको क्या लगता है कि नहीं, अगर मैं रेस्ट कर रही हूँ या रेस्ट कर रहा हूं तो मेरा टाइम वेस्ट है. दीज आर द पीपल हु आर ऑलवेज अलर्ट एंड ऑन देयर टोज. दीज सच विमेन आर ऑन देयर व्हील्स. दे नेवर स्टॉप. दे डोंट नो वेयर टू स्टॉप. नो. So they always keep on running and doing lot of work.
तो बीटा वेव्स जनरेट होती है माइंड में ऐसे लोगों के, और उसका जो रेट होता है दैट इज 14 to 20 वेव्स पर सेकेंड, एक सेकेंड में 14 से 20 वेव्स. नाउ यू सी हाउ द वेव्स पैटर्न, हाउ द फ्रीक्वेंसी ऑफ द वेव्स इज डिक्रीजिंग एज वी आर मूविंग अहेड. नेक्स्ट इज अल्फा वेव्स. अल्फा वेव्स तब होती हैं जब हम बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड हैं, लाइक टू रिफ्लेक्ट समथिंग. तो पर सेकेंड 8 to 13 वेव्स जो होती हैं वो जनरेट होती हैं. सो यू कैन सी जैसे जैसे हम रिलैक्स होते जा रहे हैं, हमारी जो वेव्स हैं, हमारा जो माइंड है वो कहीं ना कहीं रिलैक्स करता जा रहा है, हमारे जो न्यूरॉन्स हैं वो भी रिलैक्स करते जा रहे हैं. देन इज थीटा वेव्स. जब आपको लग रहा है कि हल्की हल्की नींद आ रही है या फिर आपका मेडिटेशन करने का मन हो रहा है, तो उस वक्त ये वेव्स और डिक्रीज हो जाती हैं एंड दे रीच टू 4 to 7 वेव्स पर सेकेंड. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट वेव्स बिकॉज ऑफ विच द ब्रेन इज रिलैक्सिंग सो मच, दीज आर नोन एज द डेल्टा वेव्स. डेल्टा वेव्स तब होती हैं हमारे ब्रेन में जब हम बिल्कुल स्लीपी स्टेट में होते हैं, और इवन वी आर ड्रीमिंग ऑल्सो, हमारे सपने चल रहे हैं, हम सो रहे हैं, तो उसमें 3 से 4 वेव्स पर सेकेंड में जनरेट होती हैं. इससे भी कुछ बहुत डीपर स्टेट होती है जो कि डेल्टा वेव्स की ही है, जब हम ड्रीमलेस स्टेट में होते हैं, वहां हमें कोई सपने नहीं होते, हमें ये भी नहीं पता वेदर आई एम एग्जिस्टिंग और नॉट एग्जिस्टिंग. सो इट इज द डीप ड्राउंड स्टेट वेयर यू आर स्लीपिंग विदाउट ड्रीम्स, ड्रीमलेस स्टेट. एंड यू नो द वेव्स पर सेकेंड द फ्रीक्वेंसी 0.5 to 2. सो जब हम मेडिटेशन करते हैं तो माइंड में, हमारे ब्रेन में सबसे ज्यादा जो वेव्स जनरेट होती हैं, दीज आर द डेल्टा वेव्स. डेल्टा वेव्स जिसके ब्रेन में जितनी ज्यादा डेवलप होंगी, इसका मतलब वो बंदा उतना ही ज्यादा मेडिटेशन कर रहा है, और उसकी वजह से उसका ब्रेन रिलैक्स्ड रहेगा, उसकी कंसंट्रेशन पावर इंप्रूव्ड रहेगी, और वो बंदा बहुत ज्यादा, उसके जो न्यूरॉन्स होंगे दैट विल ऑल्सो बी जनरेटेड. तो देयर साइंस में भी कोई ऐसा फिनोमिनन नहीं है, कोई ऐसी डिस्कवरी नहीं है जिसके बेसिस पे ये कहा जा सकता है कि आपके न्यूरॉन्स को रिजनोवेट किया जा सकता है. दिस इज ओनली विद द मेडिटेशन, जिसकी वजह से आपके ब्रेन के न्यूरॉन्स को भी हेल्दी बनाया जा सकता है, रिजनोवेट किया जा सकता है, रिलैक्स किया जा सकता है और रीएनर्जाइज्ड किया जा सकता है. सो दीज आर द डेल्टा वेव्स जो कि जनरेट होती है माइंड में जब हम मेडिटेट करते हैं. नेक्स्ट. सो दिस इज अ ब्यूटिफुल थ्योरी हाउ वी कैन रिलैक्स आवर माइंड. अब आप देखिए, जब हमारा माइंड रिलैक्स नहीं है, तो कल सर ने टॉपिक लिया था स्ट्रेस से रिलेटेड, जब हमें बहुत सारे विचार चल रहे हैं मन में, या सोनिका काइंडली म्यूट योरसेल्फ. या सो वी कैन सी देयर आर लॉट मेनी थिंग्स व्हिच आर गोइंग इन आवर माइंड. किसी चीज से हमें डर लगता है, कभी हमें कोई जजमेंट करना होता है, कुछ अजम्पशंस होती हैं. कितनी बार हम ऐसे कर रहे होते हैं कि मैं उसको पसंद करती हूँ, मुझे वो अच्छी नहीं लगती, मुझे वो बुरी लगती है. बहुत हम हेटरेड करते हैं कई लोगों से, कई बार हमें लगता है कि नहीं नहीं बहुत अट्रैक्शन है हमें किसी के लिए. तो हम कितनी सारी हमारे दिमाग में थॉट्स होते हैं, और उन थॉट्स से हमारा जो माइंड होता है वो घिरा हुआ होता है. वी मस्ट हैव सीन सो मेनी टाइम्स कि जो हमारा मोबाइल होता है या हमारा जो लैपटॉप होता है, उसमें जब ओवर डेटा हो जाता है, बहुत सारा जब डेटा उसमें आ जाता है, तो उसकी फंक्शनिंग में कुछ प्रॉब्लम होने लग जाती है. इसी तरह से जब हम बहुत सारे थॉट्स को रखते हैं अपने सामने, बहुत सारे थॉट्स हैं हमारे पास, और उसकी वजह से क्या होता है कि हमारा दिमाग जो होता है वो सही डायरेक्शन में सोचना बंद कर देता है. एंड ऑफ कोर्स व्हेन द माइंड इज अनरेगुलेटेड, व्हेन वी डू नॉट नो हाउ टू थिंक इन द राइट डायरेक्शन बिकॉज इट इज ऑलरेडी क्लॉग्ड. जैसे घर के अंदर जो ड्रेनेज सिस्टम है, नालियां जो होती हैं, अगर वो भर गई हैं, उसमें कूड़ा कचरा फंस गया है, तो घर में गंदगी इकट्ठी होनी स्टार्ट हो जाएगी, राइट? तो इसके लिए क्या होता है, हमें उसको साफ करना बहुत ज्यादा जरूरी है. कल आपने रिलैक्सेशन टेक्निक किया होगा बच्चों, वो जो रिलैक्सेशन टेक्निक है, एक्चुअली दिस इज वर्किंग एज सिमिलर द एग्जाम्पल विच आई एम गिविंग यू राइट नाउ, कि जैसे हमारे घर का ड्रेनेज सिस्टम क्लीन होगा तो पानी या जो भी कचरा है वो घर से निकल जाएगा. इवन योर एसी, योर हीटर वुड बी वर्किंग प्रॉपरली बिकॉज देयर इज नो स्टॉपेज, देयर इज नो क्लॉग. सो रिलैक्सेशन जो हम करते हैं, आज भी हम करेंगे रिलैक्सेशन,
जो भी कहीं ना कहीं गंदगी है, कहीं रुकावट है आपकी नर्व्स में, आपके फिजिकल या फिर आपके मेंटल इमोशनल स्पिरिचुअल स्ट्रक्चर में, उसको वो क्लीन करता है, राइट? तो ये जितने भी विचार हैं इनको भी हम क्लीन कर सकते हैं, जितनी भी अनरेगुलेटेड थिंग्स हैं इनको हम हटा सकते हैं जिसकी वजह से हमें स्ट्रेस हो सकता है. यू ऑल कैन सी द पिक्चर, इट इज सो फुल ऑफ सो मेनी थिंग्स. एंड आई रिमेम्बर पहले मुझे लगता था कि बुरे काम करने का ना बुरा नतीजा होता है. जब मैंने मेडिटेशन करना स्टार्ट किया हार्टफुलनेस से, तब मुझे पता चला कि इट इज नॉट ओनली अबाउट द डीड्स, इट इज नॉट ओनली अबाउट द एक्शंस, बट इट इज अबाउट द थॉट्स ऑल्सो. अगर मेरे विचार गलत हैं, अगर मैं किसी के बारे में गलत सोच रही हूँ, किसी से हेट करती हूँ, जेलस करती हूँ, तो आपको पता है क्या होता है उससे? मैं आपको एक बहुत बड़ा सीक्रेट बताने वाली हूँ जो कि मुझे कुछ दिनों पहले ही पता लगा था. सपोज मुझे कुछ कोई अच्छा नहीं लगता, या मैं उससे बहुत ज्यादा हेटरेड करती हूँ, या बहुत जेलस करती हूँ, उस केस में क्या होता है कि मेरे अंदर जो सेल्स हैं वो आपस में फाइट करने लग जाती हैं. क्या होता है, जो हेट्रेड होती है ना, क्योंकि जो मेरी सेल्स हैं और जो आपकी सेल्स हैं, मेरी सेल्स को ये नहीं पता कि वो क्या डिफरेंस है उसमें, आप में और मुझ में, बिकॉज द कंपोजिशन इज वेरी मच सेम, द एलिमेंट्स एंड द कंपाउंड्स आर वेरी मच सेम सभी सेल्स का, राइट? जैसे कि मैं एक समुद्र में से एक बाल्टी पानी निकालूं तो उसका कंपोजिशन वही है जो समुद्र का है, राइट? तो इसी तरह से हम सब उसी सोर्स से आए हैं, एक ही सोर्स है हम सब का, और जहां से हम सब आए हैं वहां पे एक ही कंपोजिशन से आए हैं. तो माई सेल्स दे डोंट नो हाउ दे आर डिफरेंट फ्रॉम योर सेल्स, बट वेन आई स्टार्ट हेटिंग यू, जब मैं किसी से भी नफरत या जेलस ये करने लगती हूँ, तो मेरी जो सेल्स होती हैं आपस में लड़ाई करने लग जाती हैं, आपस में रप्चर हो जाती हैं. मेरी ही सेल्स हैं, उनको लग रहा है कि वो दूसरी सेल से फाइट कर रही हैं, राइट? और आपको पता है इसकी वजह से एक बीमारी होती है, बहुत ही क्रोनिक डिजीज होती है, जब सेल्स रप्चर हो जाती हैं, ओवरलैप हो जाती है, तो उसकी वजह से कैंसर होता है. तो एक बात तो आप गांठ बांध लो कि मुझे किसी से नफरत नहीं करनी, मुझे किसी से घृणा नहीं करनी, किसी को डिसलाइक नहीं करना है, क्योंकि हो सकता है मुझे कैंसर हो जाएगा. बिकॉज माई सेल्स डोंट नो द डिफरेंस एंड वॉट दे विल डू, दे विल स्टार्ट रिएक्टिंग, फाइटिंग विद ईच अदर, एंड द इवेंचुअली वेयर आई एम रीचिंग टुवर्ड्स द डिजीज कैंसर, राइट? सो दिस इज माई ड्यूटी टू टेक केयर ऑफ मी फर्स्ट बिफोर आई टेक केयर ऑफ माई नेबरहुड पीपल और माई फैमिली मेंबर्स मे बी. नेक्स्ट युक्ति. We all have understood stress is about the wear and tear of the minds, और हमारी बॉडी भी इसको एक्सपीरियंस करती है, राइट? चेंजिंग एनवायरमेंट है, आप सबके ऊपर बहुत सारा प्रेशर हो सकता है करियर को लेके, पढ़ाई को लेके, ऑन डेली बेसिस सम असाइनमेंट्स हैव टू बी गिवन, एंड इवेंचुअली वेयर इट विल लीड यू टू, व्हाट काइंड ऑफ जॉब्स ईच वन ऑफ अस इज गोइंग टू गेट, राइट? सो देयर इज नॉट मेनी स्ट्रेस. और हम क्या करते हैं, बहुत सारी चीजें ऐसे भी होती है, कई बार कई लोग ना कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है फिर भी स्ट्रेस लेने लग जाते हैं. वी स्टार्ट टेकिंग बाय इट बाय म्यूट योर माइक. थैंक यू मैम. सो कई बार क्या करते हैं, हम सिचुएशन से डर जाते हैं, हमें नहीं पता. कनकलता कैन यू प्लीज स्विच ऑफ योर, आई मीन यू कैन म्यूट योर माइक प्लीज. या थैंक यू. सो सेल्फ जनरेटेड स्ट्रेस बहुत बार होता है और हम क्या करते हैं लाइफ में इसको खुद ही परसीव करने लग जाते हैं. कई बार इवेंट से हम डर जाते हैं, कई बार किसी सिचुएशन से डर जाते हैं, कई बार हम बहुत एनकरेज्ड होते हैं, कई बार बहुत ज्यादा डिस्करेज्ड होते हैं, एंड यू नो इट लीड अस टुवर्ड्स द हैप्पीनेस और द सोरोनेस. सोरोफुल हो जाते हैं हम, बिल्कुल इसमें उदास हो जाते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, हल्की फुल्की चीज, even it does not mean to me, but I am immune, I am just taking it. मुझे habit हो गई है stress लेने की, right? तो उस तरह से हम stress भी लेते हैं. Next. युक्ति next. Of course, there are many responses to stress and we can see it in the changes in the body. Next. Can anybody write in the chat box कि किस तरह की चीजें आपको स्ट्रेस देती हैं और उसका इफेक्ट क्या आता है बॉडी के ऊपर? व्हाट डू यू से, व्हाट डू यू थिंक?
कोई बता सकता है बच्चा? चैट बॉक्स में यू कैन राइट इट डाउन. क्या चीजें हैं आप आज, अगर अभी आप जवाब नहीं देना चाहते, वेरी गुड यश. नेगेटिव थॉट्स गिव स्ट्रेस. मनीषा, ओवरथिंकिंग. यस मनीषा, ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बच्चे, आई कैन अंडरस्टैंड इट. ओवरलोड, यस. वर्कलोड, यस. सोशल प्रेशर. प्राणी, यस. आई कैन अंडरस्टैंड, यस. ओवरथिंकिंग, यस. एक्सपेक्टेशंस, अदिति सेइंग एक्सपेक्टेशन. यस यस यस, वंडरफुल. सो आई नो यू आर लिसनिंग टू मी. यस, सो यू कैन सी दिस, वी कैन सी दिस जेलीज. कुंती, यू आर राइटिंग जेलीज. व्हाट काइंड ऑफ जेलीज गिव यू? Jellies are very, I mean, very delicious to eat. I don't know what kind of jellies you are talking here. Right. So if you all can see, suppose the tiger is coming. So what can a person do at that time? Either he will fight, apne weapons nikalega, jo bhi hoga, usse fight karega, ya flight, bhag jayega wahan se, ya freeze ho jayega dar ki wajah se, samajh hi nahi aayega ki kya karun. Right. So generally, hum ye teen tarah ki cheeze adopt karte hain life mein. Either we fight, we just become courageous and fight with the situation. Another is we don't know what to do. There is nothing coming in the mind and I just run away from the place. So wo flight ho gaya. And freeze to mujhe kuch bhi samajh nahi aa raha aur main hil bhi nahi sakti ya nahi kahin bhi ja sakti, so I get freezed. So these three type of situations are there which are actually leading us towards these situations which I have just spoken about. Next, Yukti. You know, this flight and fight response is having lot many repercussions on our physiology, on our physiological structure. Hamari ye aap dekh sakte hain, sir ne kal karaya hoga aapko. Next, there are so many things because of which we are suffering physiologically. And you know, meditation is producing a relaxation response. When we just go through the relaxation, it is, you know, what is happening there. This is known as relaxation response. Our body is also responding when we feel it, when we are relaxed. And it is only happening with the help of meditation. And we all can read it, all the physical, chemical, psychological changes. They are collectively known as relaxation response. Anything, whatever is happening physically, chemically, there are some chemical reactions also. What am I feeling in my mind, in my psyche? What kind of changes are happening? They are actually leading towards the relaxation response, whether I am relaxed or I'm not, right? Our metabolism is changing. Heart rate is getting higher or low. Palpitation is getting very higher. You can just notice your respiration, your blood pressure and brain chemistry when something negative is happening to you. Right? And of course, meditation is helping us all in reducing the stress. So when we meditate and before meditation, when we relax ourselves, the result is wonderful. We are actually helping ourselves here. Nobody is there, but we are helping ourselves. Next. So we can see here, there are two aspects. One is sympathetic. Another is parasympathetic. So, sympathetic drive जो होती है हमारे अंदर, दो तरह के aspect होते हैं बच्चों. I want to tell you one thing. एक चीज ऐसी होती है जैसे मेरे सामने एक situation है, वो मुझे डराएगी, वो कहेगी इसके repercussions negative हो सकते हैं. On the other hand side, एक दूसरी situation, वही same situation है, लेकिन there is something inside me जो मुझे बोल रहा है be brave, be courageous, don't worry. So, जो sympathetic यानी कि आपको कहीं ना कहीं वो sympathy दे रहा है, आपको कहीं ना कहीं वो भरोसा दिला रहा है कि भाई तू, आपको सेंपथी दे रहा है बिकॉज यू आर इन दैट स्टेट, नेगेटिव स्टेट. सो सेंपथेटिक मींस चीजें आपके आपके कंट्रोल से बाहर हैं. एंड पैरा सेंपथेटिक मींस थिंग्स आर विद इन योर कंट्रोल. सो इन आर बॉडी, इन आर फिजिकल एग्जिस्टेंस, दीज टू टाइप ऑफ ड्राइव्स आर एक्चुअली एग्जिस्टिंग. विद मेडिटेशन what we can do, we can reduce the sympathetic drive. जो नेगेटिव कर रहा है ना, जो हमें बोल रहा है ये तो डरने की बात है, ये तो नेगेटिव है, उस चीज को, वो sympathetic drive को meditation धीरे धीरे reduce करता जा रहा है. On the other hand side, parasympathetic activity को ये improve करता है. This is giving us confidence. This is because of meditation, we become courageous, bold. और हमें लगता है हमें कोई डर ही नहीं है.
we are connected with the ultimate power and we feel so free. Like we feel, okay, jo hoga dekh lenge. We start accepting the situation. And that's where we grow. Because of meditation, we all grow. Next. So these are all the scientific things which we are going through here. And a wonderful thing in life is given by the ultimate, given by the God to all of us. Number one is sleep. बहुत अच्छे से सोया करो, नींद पूरी लो बच्चों. बिकॉज आजकल एक चीज बहुत ज्यादा जो ऑब्जर्व की जा रही है, दिस इज वॉट, मोबाइल फोन इज देयर, योर लैपटॉप इज देयर, एंड यू आर अवेक फॉर लॉट ऑफ यू नो नाइट्स, यू आर अवेक फॉर लॉन्ग लॉन्ग आवर्स, यू आर अवेक. समटाइम्स आई कम टू नो द स्टूडेंट्स, दे आर नॉट स्लीपिंग टिल द मॉर्निंग 3 or 4, and 3-4 they are sleeping, and definitely they are not coming to the classes next morning. So this is happening. You know, the impact of social media is actually taking everybody in its trap. So apne aap ko us trap mein mat jaane do. Apne aap ke liye khud socho, what is good for me, what is not so good for me. Sleep is very important. Abhi aap young ho, dheere dheere jaise jaise age badhti hai wo repercussion samne aane lagti hain. नींद पूरी करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दिस इज वॉट वी ऑल हैव टू अंडरस्टैंड. एंड अनदर थिंग इज, खूब खुश रहो, हैव अ गुड लाफ, स्माइल करो, अननोन को भी स्माइल करो, लव टू एवरीबडी, लाफ विद एवरीबडी एवरीबडी. एंड लाफ्टर इज अ रेमेडी फॉर सो मेनी प्रॉब्लम्स. यू नो, समटाइम्स यू जस्ट गो एंड वॉच सम फनी वीडियोज, एंड इफ यू आर अलोन, जस्ट लाफ अलोन, स्माइल अलोन. You need not to have anybody with you, even to smile. And you need not to know anybody to smile. You can smile whosoever you would like to share. Even you can smile when you are alone. You can laugh when you are alone. So these two are the remedies for stress-free life. This is sleep and good laugh. Next, Yukti. Look at the face of this girl. Who is trying to sleep, but she is not able to sleep. She is saying, I just want to sleep. Now the habit is like that. She is not able to sleep. So what I am doing today, the result would be seen tomorrow. आज अगर आपने अपनी नींद उड़ाने वाली आदत डाल ली है, रात को लेट तक जग रहे हो, तो सुबह तो बहुत ही मुश्किल होने वाली है. Right? Next. These are some of the problems related with stress. Next, we all know about it because you have already gone through this thing yesterday. You know, even if we are doing meditation for 10 minutes every time, every day, 10 minutes ke liye aap start karo. I'm not saying to believe me. Isko experiment karo. Hum jo bhi bol rahe hain, uske upar aise hi vishwas mat karo. Kamlesh D. Patel, who is the president of Heartfulness Institute, he says, spirituality is a very robust approach. You should not believe anybody whosoever they say in one go, but you experiment it. You are the experiment, you are the experimentator, you are the laboratory, and you are the outcome. So, jo bhi result dekhne hai, jo bhi experiment karna hai, wo humne apne upar karna hai. Let me see this, what this ma'am is saying. Ye to kuch bhi bol rahi hai. Kya ye sach mein kaam karega? Main karke dekhta hu. Kahin jhoot to nahi bol rahe hain ye. Then you try it, you experiment it with yourself. So, jab hum 10 minute ke liye meditation karne ki aadat dalte hain, you can see there are so many colors which are actually showing the clog in the mind. Clog means your thoughts are trapped. Your brain waves are so much high with frequency. And after 10 minutes of meditation, you can see it is so relaxed. So, kindly make it a habit. It is not for old age people. Boode logon ke liye nahi hai ye. जब बूढ़े हो जाएंगे तब कर लेंगे, कई लोग सोचते हैं. तो बूढ़े हो जाएंगे तब क्या होगा, ना तो हाथ पैर मुड़ेंगे, ना आंख बंद करने की आदत है, तो फिर फाइनली आप उसमें भी नहीं बैठ पाएंगे. सो दिस इज द इम्पैक्ट ऑफ डूइंग मेडिटेशन एटलीस्ट फॉर 10 मिनट्स. नेक्स्ट युक्ति. सो वी शुड ऑल मेक इट अ हैबिट, यू नो. एंड मेडिटेशन जब हम करते हैं तो एक हॉर्मोन जनरेट होता है जो कि हमारे पॉजिटिव इमोशंस को बूस्ट करता है. एंड द नेम ऑफ द hormone is oxytocin. This is also known as love hormone. When this oxytocin is generated, then we start feeling happy. We keep ourselves calm and we keep ourselves very light and we live very happily. So meditation
कि कितने फायदे ये आप भी देख पा रहे हैं. नेक्स्ट we all can see it reduces this hormone oxytocin is reducing the cholesterol diabetes anxiety and of course it improves the positive mood it helps us in coping up with stress social well-being it develops the trust and bonding next so this is the hormone which is generating love in us this is the hormone which is generating togetherness in us of course with the we can see the people who are suffering from asthma and lot of you know chronic diseases once they start following the practice of meditation they feel lighter they feel relaxed and eventually the pattern of these diseases also started reducing next so these are some of the examples of the diseases which I am showing because of the stress they are happening in our own selves and of course meditation relieves mental stress and anxiety and when anxiety is relieved our bp our heart rate everything is in balance we can take slow deep breath like yesterday sir has told you some of the techniques wherein you can what are the ways through which you can deep breathe and relax yourself examination se bhi pehle aap right hand se right thumb se right nostril ko band karke aur left se deep inhale kar sakte hain exhale kar sakte hain next these are some of the physical benefits of meditation of course it enhances the immune system it lower down the blood pressure it decreases the risk of heart attack and stroke of course it helps to generate the digestive juices because of this the digestive problems are being removed and it improves the fertility also and very good for pregnant women also next these are some of the physical benefits and you know as I've told you whatever I'm speaking it's all on the basis of the research and the facts which are being you know gathered by the research time to time not only Indian research but people from Harvard University people from different reputed organizations they are doing research nowadays on the spiritual aspects especially the meditation and this research shows the migraine headache patients you know 32% reduction in frequency of this migraine jab regular aap meditation karte hain to 32% tak aapke migraine ko release mila reduce hua wo psoriasis hote hain skin ki problem hoti hai 4 guna zyada faster heal kar sakte hain aap ultraviolet phototherapy ke sath meditation karte hue chronic pain hai aapko jisko ki aap 50% रिक्वायरमेंट होती है ये जो लिखा हुआ एनएस एआईडीएस दैट इज द काइंड ऑफ मेडिकेशन व्हिच वी आर डूइंग टेकिंग विद मेडिटेशन सो क्रॉनिक पेन में भी आराम मिलता है हमें नेक्स्ट सो दीज आर सम ऑफ द रिसर्च बेस्ड फैक्ट्स व्हिच आई एम शेयरिंग हियर एंड वी ऑल कैन सी बेनिफिट्स ऑफ मेडिटेशन कैंसर पेशेंट्स आई टोल्ड यू कैंसर इज द रिजल्ट ऑफ जब हम किसी से हेट करते हैं नफरत करते हैं तो कैंसर हो जाता है हमें राइट तो उसको जब हम मेडिटेशन करते हैं तो ऑक्सीटोसिन जो हार्मोन होता है वो फिर से जनरेट होता है और जब ऑक्सीटोसिन जनरेट होता है तो क्या होता है हमारे अंदर लव हार्मोन होता है हमारे बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं तो जो सेल्स रप्चर हुई थी वो फिर से रीजनरेट होने लगती हैं राइट तो आजकल कैंसर के जो पेशेंट्स हैं उनको भी ध्यान कराया जा रहा है जिससे कि पेन रिड्यूस होता है डिप्रेशन एंग्जाइटी कम होता है कंफ्यूजन दिमाग में कंफ्यूजन है मैडम मैं डिसीजन नहीं ले पाती हूँ मेरी डिसीजन मेकिंग बहुत खराब है तो उसमें कंफ्यूजन को ये हटाता है एनर्जी से फुलफिल करता है आपको और आपकी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल जो भी प्रॉब्लम होती है पेट से रिलेटेड सिंड्रोम है बाउल्स हैं वो सब खत्म कर देता है नेक्स्ट दीज आर सम ऑफ द पिक्चर्स व्हिच यू कैन से वेयर आफ्टर मेडिटेशन द ब्रेन इज सो मच रिलैक्स्ड एंड दीज आर सम ऑफ द हेल्थ कंडीशंस इन व्हिच मेडिटेशन में हेल्प टू ट्रीट आर्थराइटिस एलर्जीज अस्थमा हाइपरटेंशन इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हार्ट बर्न कॉन्स्टिपेशन tension headache and migraines menstrual discomfort in girls menopause pain in back hips knees depression anxiety skin disorders chronic fatigue syndrome overweight motapa bhi kam kiya ja sakta hai meditation se socho to sahi kitna ramban hai ye this is a kind of panacea and your sleep problems se bhi aapko chutkara milta hai next Hmm.
ये बड़ी अच्छी एक स्टोरी है, पता है आपको, नॉट स्टोरी बट इट इज अ रिसर्च. यू कैन सी सम मॉन्क्स हियर, आई कैन सी दलाई लामा इज सिटिंग विद अदर मॉन्क्स एंड वन ऑफ द मॉन्क ही इज गोइंग थ्रू MRI सीटी स्कैन, उनके थ्रू जा रहे हैं, और एक और जो मॉन्क है उनके सर पे बहुत सारे वायर्स लगाए हुए हैं. तो आपको पता है एक स्टडी हुई थी जिसमें तकरीबन 10,000 उन बौद्ध मॉन्क्स को लिया गया था जो कि मेडिटेशन कर रहे हैं तकरीबन 10 साल से. उनको स्टडी किया गया, उनकी पूरी स्टडी की गई, MRI सीटी स्कैन जो भी टेक्निक्स है उसके साथ उनको स्टडी किया गया. एंड इवेंचुअली इट वॉज फाउंड, जो स्टार्टिंग में मैंने आपको चार वेव्स बताई थी ना, उनमें से जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव वेव्स होती हैं वो होती हैं डेल्टा वेव्स. डेल्टा वेव्स ही इन लोगों के माइंड में सबसे ज्यादा पाई गई. दीज पीपल आर मोर रिलैक्स्ड व्हेन द प्रॉब्लम इज कमिंग, दे आर एक्सेप्टिंग इट, दे आर कीपिंग द पेशेंस एंड टैकलिंग इट विद साउंड माइंड, with calmness, right? So how do they do it? You know, जब हम practice करते हैं meditation की, तो साथ में धैर्य भी हमारे अंदर develop होता है, सहनशीलता हमारे अंदर develop होती है. अभी छोटी छोटी बात पे हम किसी को भी गुस्सा कर देते हैं, किसी ने कुछ कहा तो हम बदला लेने को तैयार हो जाते हैं, जीवन मरण का प्रश्न बन जाता है हमारे साथ, right? But what we have to understand here, that I have to let go. मेरे को छोड़ना पड़ेगा कुछ. If I want to be happy, then I have to leave some things aside. I have to forget and forgive. This is the remedy for living a very happy life. कुछ चीजें भूलनी पड़ेंगी. तो कैसे possible हो पाएगा वो? उसके लिए मुझे meditation करना पड़ेगा. उसके लिए ये नहीं है मैं अपने mind को pressurize करूँ, तू भूल जा, वो पुरानी बात भूल जा, गुस्सा करना छोड़ दे. वो ऐसे नहीं होगा. But this will happen once I start practicing meditation at least for 10 minutes in the beginning, and then I can increase it. Uska jo time hai, dheere dheere jaisa mera interest badhta jaye, main usko aur zyada increase kar sakta hu ya kar sakti hu. Next. Yes, this is a very important thing for all of you boys and girls here, and for even teachers also, because you know, for being a teacher, I can observe the progress is only possible when we are into research, writing so many research papers of, you know, repute, good repute, ABDC, Scopus Index. There are so many things which are coming nowadays. And the research shows meditation increases the academic, you know, part, academic skills and holistic improvement in intellectual performance. आप देखिएगा जब आप रेगुलर बेसिस पे मेडिटेशन करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपकी जो इंटेलेक्चुअल परफॉर्मेंस होगी वो, अगर आपको अभी पढ़ने में 2.5 घंटे लग रहे हैं तो रेगुलर मेडिटेशन के बाद दिस इज फॉर श्योर 1 ही घंटे में आप वो चीज पढ़ पाएंगे. आपका माइंड जो होगा दैट वुड बी फोकस्ड, राइट? एंड इट इज एनहांसिंग द IQ, द इंटेलिजेंट क्वेश्चन इन द यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स. सो नाउअडेज इट्स अ फैशन wherein the students are coming into meditation. बच्चों को लगता है हमें करना है, because I have to be better than I was before. You know, I don't have to compete with anybody. क्योंकि उससे क्या होता, अगर मैं दूसरे को compete करता हूँ ना कहीं तो मुझे वो rivalry आती है मन में, कहीं ना कहीं द्वेष की भावना आती है. But when I compete with my own self, मेरी पिछली performance कैसी थी और क्या मैं इसको improve कर सकती हूँ, क्या मैं आज से कल से बेटर हो सकती हूँ, व्हेन आई कंपेयर माय पास्ट परफॉर्मेंस विद माय प्रेजेंट परफॉर्मेंस, आई कैन इवेंचुअली डू बेटर, आई कैन ग्रो. सो दीज आर द थिंग्स व्हिच आर हैपनिंग विद द हेल्प ऑफ मेडिटेशन. बट यू नो देयर इज वन मोर थिंग. जब सपोज आई हैव टू टेक मिल्क इन वन कंटेनर और वो साफ नहीं है, एक बर्तन में मुझे दूध लेना है और वो बर्तन बहुत ही खराब पड़ा है, क्या मैं उसमें दूध डाल पाऊंगी? नो. उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले उस बर्तन की सफाई करनी पड़ेगी, राइट? तो इसी तरह से जब हम मेडिटेशन करते जाते हैं तो ठीक है, तो दैट मीन्स वी आर फीलिंग समथिंग इनसाइड, बट देर इज अ नीड वेयर आई नीड टू एम्प्टी माई सेल्फ ऑल्सो. मुझे कुछ खाली करना है जो मेरे अंदर दिन भर में बन गया है. सो यू नो वॉट इज हैपनिंग,
सिर्फ भरते ही नहीं जाना, दूध के पतीले के अंदर आप दूध डाल रहे हो, वो भर गया है, ओवरफ्लो हो रहा है, दिस इज गोइंग वेस्ट. सो व्हाट आई विल डू, फर्स्ट आई हैव टू कंज्यूम इट एंड देन आई हैव टू फिल इट अगेन. इसी तरह से आज मैं बात करने वाली हूँ मेडिटेशन के अलावा एक और प्रैक्टिस की जो कि हार्टफुलनेस हमें प्रोवाइड करता है. दिस इज नोन एज क्लीनिंग, क्लींजिंग, डिटॉक्स, ऑल सेम नेम्स. सफाई भी बोलते हैं इसको हम, जैसे हम ध्यान को मेडिटेशन बोलते हैं इसी तरह हम सफाई को क्लीनिंग बोलते हैं. तो जब हमारा दिन भर का काम खत्म हो जाता है शाम को, जैसे हम घर आए, गर्मी के दिन है, हम पूरा दिन कॉलेज करके आए, यूनिवर्सिटी से वापस घर आ रहे हैं, तो हमें क्या लगता है कि अब थोड़ा नहा लिया जाए गर्मियों के दिनों में, है ना, थोड़ा फ्रेश हो जाएंगे. इसी तरह से जब हम पूरा दिन बाहर हैं या घर के अंदर भी हैं, इवन यू नो vibrations on this planet earth are getting very heavy. बहुत सारी जगह, इवन आप घर से बाहर भी नहीं जा रहे हैं तब भी कुछ ना कुछ विचार ऐसे होंगे, कोई पास्ट कुछ ऐसी चीजें होंगी या एनवायरमेंट ऐसा होगा कि वहां से आप नेगेटिव वाइब्रेशन को ग्रेस्प कर लेंगे, राइट. सो वॉट हैपन्स हियर, जब हम अपनी सफाई करते हैं शाम की, तो जो दिन भर की छापे हैं उनको हम साफ कर सकते हैं. एंड देर इज अ प्रोसेस जिसको हम क्लीनिंग बोलते हैं. इस क्लीनिंग को हम आज करेंगे, उससे पहले हम रिलैक्सेशन मेडिटेशन करेंगे और रिलैक्सेशन मेडिटेशन उसी तरीके से करेंगे जैसे हमने कल किया था. क्लीनिंग कैसे करना है उसका तरीका मैं आपको बताऊंगी. बिफोर आई स्टार्ट आई वुड लाइक टू आस्क यू, अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं तो आप वो पूछ सकते हैं. डू यू हैव सम क्वेश्चंस या कोई चीज समझ नहीं आई, तो यू कैन अनम्यूट एंड यू कैन स्पीक. हेलो मैम. यस आयुष मैम, यू सेड टू कंज्यूम द थॉट्स व्हिच वी हैव गेन्ड ऑल थ्रू द डे एंड डिटॉक्स द थॉट्स व्हिच वी थिंक आर नॉट बेनिफिशियल फॉर अस. मैम माय क्वेश्चन इज दैट व्हाट डू वी मीन बाय दिस कंजम्पशन ऑफ थॉट. वेरी गुड आयुष, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू कांग्रेचुलेट यू दैट यू आर करेजियस एनफ टू आस्क द क्वेश्चन. कंजम्पशन ऑफ थॉट्स, यू नो, एज आई एम हंग्री, what I will do, I will eat some food. This is known as consumption. I'm eating something, right? So what my mind is doing, my mind also needs some thoughts which it has to be consumed, which has to be consumed by the mind, right? Because it is in habit of consuming. बचपन से अब तक किसी ने बताया ही नहीं, ना तो टीचर ने बताया ना मम्मी पापा ने बताया कि माइंड को खाली कैसे रखना है. हम पढ़े तो बहुत लेकिन बताया नहीं. लेकिन अब हार्टफुलनेस के थ्रू हम इस चीज को जान सकते हैं कि कंज्यूम करना थॉट्स को क्या होता है. इसको कंज्यूम करना मींस आई एम टेकिंग देम इनसाइड माय माइंड, राइट. और कंज्यूम नहीं करने का मतलब क्या है, मैं उन पे गौर ही नहीं कर रही हूँ. जो भी मेरे थॉट्स हैं आई एम जस्ट गिविंग देम असाइड और आई एम टेकिंग देम और फ्रीइंग देम फ्रॉम माई सेल्फ. उनको मैं कंज्यूम नहीं कर रही हूँ. दैट मीन्स आई फील कंटेंटेड, आई फील आई एम फुलफिल्ड, आई डोंट नीड एनी आउटसाइड थॉट्स. तो उनको कंज्यूम नहीं करूंगी मैं, राइट. तो इस केस में क्या होगा, कंज्यूमिंग द थॉट्स मींस आई एम नो मोर लुकिंग टुवर्ड्स द आउटसाइड वर्ल्ड वेयर देर आर सो मेनी डिस्ट्रैक्शंस, वेयर देर आर सो मेनी थिंग्स व्हिच आई कैन ग्रेस्प इन माय माइंड. सो व्हाट आई विल डू, आई नो देर इज अ पर्पस, आई एम इन द प्रेजेंट मोमेंट. एंड यू नो बेस्ट एक्सरसाइज क्या है इसके लिए, कि जो चीज अभी है उसी में आप रहो. जैसे अभी बहुत सारा क्या होगा, बहुत सारे बच्चे हैं, अभी एक लेक्चर दिया जा रहा है आपके सामने, कुछ बच्चे बैठे हैं अटेंडेंस के लिए यहाँ पे, बट मेंटली दे आर समवेयर एल्स. उन्होंने अपने आप म्यूट कर रखा है और वो कहीं और मूवी देख रहे हैं या मोबाइल में सोशल मीडिया में लगे हुए हैं. सो दिस इज नोन एज कि आप अपना जो टाइम है वो वाला भी यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं और ये वाला भी यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं. द बेस्ट इफेक्ट्स कैन बी सीन ऑन लाइफ when we are completely into the present moment. What I am doing right now actually keeps me away from the anxiety of the past and the worries of the future. You know, bachon, our mind is like a pendulum which is oscillating either in the past worries or the future anxieties. It is hardly at the stagnant position. So it keeps on, you know, oscillating from here to there. But with meditation, the practice of meditation actually takes us into this feeling of
being in the present moment. We understand I have to, because it's a practice. I am bringing my mind, my heart again and again to the thought that I am meditating. तो उस थॉट पे जब बार बार लेके आते हैं तो जो कंज्यूमेबल्स होते हैं ना, थॉट्स कंज्यूम करना बंद कर देते हैं हम, क्योंकि कुछ है ही नहीं, प्रेजेंट मोमेंट जो है वो है और वो मुझे प्रैक्टिस हो गई है, तो मैं थॉट्स को कंज्यूम करना बंद कर देती हूँ. आई यू शू अंडरस्टूड? यस मैम, थैंक यू मैम. या आई कैन सी वन मोर क्वेश्चन हियर. योगा एंड मेडिटेशन, मानसी इज आस्किंग. Mansi, yoga and meditation are not same. They are different. Yoga is like physical exercises. Yoga is about when we sit down and when we, you know, do some exercises, and pranayama is also the part of yoga. While meditation is about the contemplation of the mind. Right? Yoga mein hum exercise karenge, pranayama bhi karenge. लेकिन मेडिटेशन में हम शांति से बैठ के और अपने हृदय के ऊपर ध्यान करेंगे. राइट? यस मैम. Somebody is asking about गांधी जी के तीन बंदर की थ्योरी. आकांक्षा, इज इट यू? अच्छा, साइड इफेक्ट पूछ रही है आकांक्षा. इज आस्किंग अबाउट द साइड इफेक्ट ऑफ मेडिटेशन. देयर इज नो साइड इफेक्ट ऑफ मेडिटेशन बच्चे. आकांक्षा, आई हैव नेवर हर्ड अबाउट इट, इवन आई नेवर फेल्ट इट. I am doing it for last 15-16 years. I never felt. हाँ, एक चीज का आपने ध्यान रखना है बच्चों, कभी भी अपने ब्रेन को, अपने माइंड को ना बहुत ज्यादा प्रेशराइज नहीं करना है. मेडिटेशन करने के लिए प्रेशराइज नहीं करना है. बहुत हल्के से पैसिव, दिस इज अ पैसिव एक्टिविटी मेडिटेशन. लेकिन जो मैं आज कराऊंगी आपको क्लीनिंग, वो बहुत एक्टिव है. उसमें हमने अपनी विल पावर का इस्तेमाल करना है. ठीक है, तो उसमें हम विल पावर का इस्तेमाल करेंगे. And how can we handle the stress and anxiety that we get from a loss of someone close? Yes, Yukti, this is a profound question, and I felt this thing during the COVID time. Lot of people, they were suffering from so many losses which are really incurable. And you know, meditation really helps in this uncertain time also. And we all have gone through this unprecedented time, which actually lead us towards the losses in our lives, and we never come back to the we never can come back or overcome that stress which we had already gone through, or the, but yes, there is meditation is the only, you know, I can say you can hook up on to meditation, you can loop to the meditation, and it will eventually give you some relief. And there is a method which is known as prayer, which we can do for the departed souls. And we can pray for the departed souls, and wherever they are, they can be, you know, further guided by the higher source. So this is what we can do. Of course, we can never forget them, but remembering them is actually bringing them into some problem also. This is what we need to understand. And for that, prayer is the best outcome, is the best result. So we will let you know in the next session how prayer can be done and can be connected to the people who are not even in this realm. Yes, but I really don't understand this Gandhi ji ke bandaron wali teen bandar wali. Wo maine isliye likha tha ki jo theory aap bata rahi thi regarding that, ki agar wo three wali system hai, wo bhi just for mind hi hai hamare. Can I say something, Dr. Ruchika? Please, ma'am. Yeah, I think he want to say कि जैसे गांधी जी के तीन बंदर कहते हैं कि बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो, तो वही चीज है कि thought consume हमें करने हैं, but किस तरह के thoughts consume करने हैं. अगर वो wasteful thoughts हैं, negative thoughts हैं, non-functional thoughts हैं, और हम उनको consume कर रहे हैं, तो naturally हम ही problem में आएंगे. तो मेरे ख्याल से शायद यही कहना चाह रहे हैं कि अच्छा देखो, अच्छा सुनो, अच्छा बोलो. Yes, yes, ma'am. Very good. We have to consume the good thoughts, I think. Okay. Ikra Ahmed, when we think too much about anything, then we get tense. Yes, it is probably true. It is indeed true. जब हम लगातार किसी चीज के बारे में सोचते जाते हैं ना बच्चे, तो हमें definitely tension होती है. और meditation इसी से निजात दिलाता है हमें. आपको पता है, हमारे, जैसे मैं आपको बता रही थी, पहले मुझे पता ही नहीं था कि लगातार सोचने से भी हमें उसकी रिपरकशंस भुगतनी पड़ती हैं. सिर्फ कार्य करने के बल पे ही हमें ऐसा नहीं मिलता कि उसके कुछ रिपरकशंस होंगी. तो हमारे थॉट्स को हम कैसे चैनलाइज करें, मैं कंट्रोल नहीं बोलूंगी यहाँ पे,
रेगुलेट बोलूंगी, नियमन करना, काबू पाना नहीं है हमारे माइंड के ऊपर, काबू पाना तो इट्स अ वेरी डिफिकल्ट थिंग, बट उसको हम नियमन कर सकते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं. तो यू आर इकरा अहमद, योर क्वेश्चन इज वेरी मच राइट, बट हमें अपने आप को रोकना है, ज्यादा नहीं सोचना है हमने, और फिर लेके आना है वो प्रैक्टिस हम करेंगे, ये जो हमारे सेशंस हैं हार्टफुलनेस के. डेफिनेटली इट विल लेट यू नो कि हमें किस तरह से ज्यादा नहीं सोचना है. यस्टरडे आई फेल्ट देयर इज हेडेक व्हेन आई वाज मेडिटेटिंग. यस शिवानी, क्योंकि आपने थोड़ा जोर लगाया होगा बच्चा, दिमाग पे ना प्रेशर नहीं डालना है, बहुत हल्के से बैठना है, जैसे हम नींद की अवस्था में बैठते हैं ऐसे. जैसे मेरे घर कोई मेहमान आ गए, मुझे वो मेहमान बिल्कुल पसंद नहीं है, और मेरी मम्मी ने बोला कि बेटा चाय पिला दो मेहमान को, तो मैं क्या करूंगी, मैं उनके चाय तो पिला दूंगी लेकिन बैठूंगी नहीं, उनके साथ बात नहीं करूंगी. तो सेम वी हैव टू डू विद थॉट्स, कि जो हमारे थॉट्स हैं बहुत सारे, उनको हमने ऐसे हटाना है जैसे किसी पक्षी की पंख मेरे हाथ में है और उससे हल्के से मैं किसी चीज को हटाऊं, राइट. तो बहुत हल्के से विचारों को हटाना है, प्रेशर नहीं देना है दिमाग पे, इस चीज को हमेशा आपने याद रखना है, राइट. आई होप शिवानी यू आर क्लियर. मैम, मेडिटेशन से मैम स्किन रिलेटेड डिसऑर्डर्स में कैसे बेनिफिट मिलता है? क्योंकि बेटा ये सब हमारी सेल्स, हमारी थिंकिंग की बीमारियां हैं. पता है आपको, एक बुक है, कभी टाइम मिले तो जरूर पढ़ना, लुईस हे ने एक बुक लिखी है, यू कैन हील योरसेल्फ. शी वाज द लेडी इन द यूएसए और उनको फोर्थ स्टेज का कैंसर था. तो क्या हुआ उनको कि सब डॉक्टर्स ने मना कर दिया, उनकी स्किन के अंदर बड़े बड़े लंप्स जैसे फोड़े होते हैं वो बन गए थे, और बिल्कुल वो जैसे लीन थिन एंड मिजरेबल, बिल्कुल स्केलेटन जैसी हो गई थी. डॉक्टर ने बोला इस दुनिया में, अमेरिका में तो क्या, इस दुनिया में इस बीमारी का इलाज नहीं है और थोड़े दिन में आपकी डेथ हो जाएगी. बट यू नो शी वॉज द लेडी ऑफ यू नो सेल्फ कन्विक्शन एंड फॉर्म बिलीफ. शी स्टूड अप हर सेल्फ एंड शी टुक द डिसीजन कि ऐसा हो नहीं सकता कि मैं ठीक ना हो पाऊं. तो उन्होंने विल पावर के साथ अपनी बीमारी को डील किया, अपने थॉट्स को इम्प्रूव करके. जब हमारे थॉट्स चैनलाइज हो जाते हैं, फोकस्ड हो जाते हैं, तो कैंसर जैसी बीमारी जब ठीक हो सकती है, और थॉट्स जब इररेगुलेटेड है तो उसकी वजह से कैंसर भी हो सकता है. तो आप ये देखिए, थॉट्स की ही सारी बीमारी है, जितनी भी फिजिकल एलिमेंट्स हैं वो हमारे विचारों की वजह से ही है. अगर हमारे विचार बहुत पवित्र हैं, साफ सुथरे हैं, ईमानदार हैं हम, तो हमारी जो लाइफ होगी वो भी हेल्दी होगी. हम फिजिकली, मेंटली, इमोशनली स्टेबल होंगे, हेल्दी होंगे. तो स्किन डिजीज तो छोटी सी बात है, वी कैन डील ऑल द थिंग्स बाय आवरसेल्फ. हमारे अंदर डॉक्टर एक, वो खुद ही डील करेगा, वो हमारे थॉट्स हैं, हमारी माइंड पावर स्ट्रॉन्ग होगी. जैसे जैसे हम मेडिटेशन करेंगे और जैसे जैसे हमारा विचार वहां पे जाएगा, वो बीमारी हमसे दूर हटने लगेगी. और जो अभी शाम की मैं क्लीनिंग कराऊंगी ना बच्चों, उसमें भी आप हल्का सा थॉट दे सकते हैं कि मेरी ये बीमारी, एक हल्का सा थॉट, ज्यादा नहीं डालना उसके ऊपर फोकस, बिल्कुल हल्का सा विचार देना है कि ये चीज जा रही है मुझसे हमेशा के लिए, राइट. यस मैम. Clear to each one of you? Shall we move now? आगे बढ़े? Okay. Yes, ma'am. चलो अब आगे बढ़ते हैं. आज का जो हमारा प्रैक्टिस है वो हम करेंगे बेसिकली क्लीनिंग, शाम की सफाई. जब हम थक गए हैं, शाम को आए हैं, तो उससे पहले मैं रिलैक्सेशन कराऊंगी. और क्लीनिंग जो प्रोसेस होगा उसमें हमने कैसे करना है, हमने इमेजिन करना है कि एक येलो कलर का गोल्डन लिक्विड है, ठीक है, वो हमारे पेल्विक एरिया में है. पेल्विक एरिया क्या होता है, जो आपकी हिप बोन्स होती है ना, हिप बोन्स जो होती हैं उनको हम पेल्विक एरिया बोलते हैं. आपको ऐसा महसूस करना है कि वहां पे एक येलो गोल्डन कलर का लिक्विड है और वहां पे वो मूव कर रहा है, ठीक है. ये इमेजिनेशन है, ये मैं आपको बोल बोल के कराऊंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो गाइडेड ही करेंगे हम. तो वो आपको मूव कर रहा है और धीरे धीरे वो आपकी स्पाइन के अंदर जा रहा है, जो रीढ़ की हड्डी है आपकी, बैकबोन है, उसके अंदर वो एंटर कर रहा है, ठीक है. वहां से जो उसकी वर्टीब्राज हैं, वहां पे वो उसको प्रोटेक्ट कर रही है, वहां पे सारे में वो बढ़ता जा रहा है ऊपर तक. फिर वो आप महसूस करेंगे कि आपकी शोल्डर ब्लेड्स पे, यू कैन फील इट हियर, शोल्डर ब्लेड्स, वहां पे वो पूरा गोल्डन लिक्विड फैल गया है. वहां से आपके दोनों हाथों में, पूरे स्केलेटन, मसल्स पे नहीं जाना है, नर्व्स पे नहीं जाना है, दिस इज हैपनिंग टू योर बोन्स. बोन्स के अंदर वो गोल्डन लिक्विड जा रहा है, पूरा फ्लो कर रहा है, राइट. और वो जो वो उसके बाद उसका एक इम्पैक्ट होता है, वो आपको अंदर बोन्स को, जो भी आपकी स्पिरिचुअल प्रॉब्लम्स हैं, जिस भी तरह की बीमारियां हैं बोन्स की, वो सबको बाहर खींच के बाहर निकालेगा, ठीक है. उसके बाद वो ऊपर मूव कर रहा है गर्दन से,
आपके पीछे से स्कल पे पूरा जो आपका हेड वाला पार्ट है उसको पूरा कवर कर रहा है, और उसको आप फील करें एक मिनट के लिए कि वो मूव कर रहा है पूरे आपकी स्केलेटन में, ठीक है। और फिर आपको क्या करना है, आपका जो ये हार्ट रीजन है जिसको आप चेस्ट बोलते हैं, ठीक है, इसको चार पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, अपर लेफ्ट लोअर लेफ्ट अपर राइट लोअर राइट, जैसे एक क्वाड्रेंट होता है ना, एक खिड़की होती है उसके चार पार्ट्स हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, अपर लेफ्ट वाले को क्लीन करेंगे, फिर लोअर लेफ्ट वाले को क्लीन करेंगे, फिर अपर राइट वाले को क्लीन करेंगे, और फिर लोअर राइट वाले को क्लीन करेंगे। तो जितनी भी मेरे अंदर कॉम्प्लेक्सिटीज हैं, जो भी जटिलताएं हैं मेरे अंदर, जो भी ग्रॉसनेस है, डार्कनेस है, अंधेरा है, नेगेटिविटीज हैं, जो भी मेरे अंदर, वो धुआं के रूप में पीछे से निकलेंगी। ऐसा मुझे महसूस करना है कि इट इज ऑल गोइंग थ्रू द बैक साइड ऑफ माई बैकबोन और माई बैक। घबराओ मत, अभी नहीं समझ आया कोई दिक्कत नहीं है, यू जस्ट फॉलो माई वॉइस। आंख बंद करके सब बहुत आराम से बैठ जाओ, एंड आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि अपने मोबाइल फोन आप म्यूट कर लो, एक कंफर्टेबल जगह पे बैठ जाओ, बिल्कुल आप तकिए का पीछे सहारा लगा के बैठ जाओ, चेयर पे पीछे सहारा लगा के बैठ जाओ, वेयर एवर यू वुड लाइक टू बी कंफर्टेबल यू सिट डाउन लाइक दैट। ओके, नाउ जेंटली क्लोज योर आईज, बहुत हल्के से अपनी आंखें बंद कर लें और अपने आप को पूरा ऑब्जर्व करें। गौर करें कि मेरी हालत कैसी है, अभी हम रिलैक्सेशन करेंगे, उसके बाद क्लीनिंग और मेडिटेशन। सो बहुत हल्के से अपने ध्यान को अपने पैरों पर लेकर जाएं, और इमेजिन करें कि धरती माँ से एक जीवनदायिनी ऊर्जा आपके पैरों में प्रवेश कर रही है। जस्ट इमेजिन अ लाइफ गिविंग एनर्जी इज एंटरिंग फ्रॉम मदर अर्थ टू योर फीट। फील द एनर्जी इज मूविंग अप, इस ऊर्जा को ऊपर बढ़ते हुए महसूस करें, अपने पैर के अंगूठे और उंगलियों को धीरे से हिलाएं और उन्हें रिलैक्स हो जाने दें। ऊर्जा को अपने टखनों पर महसूस करें, इसे अपनी पिंडलियों और घुटनों पर भी महसूस करें। Feel the energy is moving up to your ankles, अपना पूरा ध्यान present moment में रखें, and feel the energy is moving up, your ankles are relaxed, your calf muscles and your knees are getting relaxed, आपके लोअर लेग्स पूरी तरह से रिलैक्स हो गए हैं। फील द एनर्जी इज मूविंग अप टू योर थाइज एंड योर होल सिटिंग एरिया इज रिलैक्स्ड। फील ग्राउंडेड योरसेल्फ इन द अर्थ। टेक अ डीप ब्रेथ and let go। अपने दोनों पैरों को बिल्कुल ढीला छोड़ दें, and feel they are relaxed। Energy is moving to your lower back। अपनी कमर के निचले हिस्से पर इस ऊर्जा को महसूस करें। जितनी भी नेगेटिव एनर्जी, कोई इमोशनल पेन, सब धुआं के रूप में बाहर जा रहा है, ऐसा महसूस करें कमर के निचले हिस्से से। फील द एनर्जी मूविंग अप टू द मिडल पार्ट एंड द अपर पार्ट ऑफ योर बैक। आपकी पूरी पीठ और कमर एकदम रिलैक्स हो गई है,
वेरी जेंटली नाउ ब्रिंग योर अटेंशन टू योर स्टमक, बहुत हल्के से अपना ध्यान अपने पेट पर लेकर आए, पेट की मांसपेशियों को ढीला होते हुए महसूस करें, योर स्टमक इज गेटिंग रिलैक्स्ड, फील द एनर्जी एट योर चेस्ट, यू आर फीलिंग पीस एंड कामनेस इनसाइड योर चेस्ट, आप शांति का अनुभव कर रहे हैं. Feel the energy in at your shoulders, both of your shoulders. अपने कंधों पर इस ऊर्जा को महसूस करें. किसी भी प्रकार का तनाव, फिक्र और चिंताएं जिसकी वजह से आपके दोनों कंधे बोझिल हो रहे हैं, वो सब पिघल रहा है. पिघल कर धुआं के रूप में हमेशा के लिए बाहर जा रहा है. महसूस करें इसे, विल पावर के साथ महसूस करें कि सारा तनाव, फिक्र और चिंताएं आपके दोनों कंधों को छोड़कर बाहर जा रही हैं. ये तनाव और चिंताएं हमेशा के लिए आपको छोड़ रही हैं और धुआं के रूप में बाहर निकल रही हैं. दोनों कंधों को बिल्कुल ढीला छोड़ दें. फील दे आर रिलैक्स्ड. एनर्जी इज नाउ मूविंग फ्रॉम योर शोल्डर्स टू योर अपर आर्म्स. अपनी बाजुओं में इस ऊर्जा को महसूस करें, अपनी कोहनी, कलाई, हथेली और उंगलियों पर इस ऊर्जा को महसूस करें. Your hands are relaxed. Now bring your attention to your neck. अपनी गर्दन पर अपना ध्यान लाएं. Your neck muscles are relaxing. गर्दन की मांसपेशियों को एकदम ढीला छोड़ दें और उन्हें रिलैक्स हो जाने दें. अब अपने चेहरे पर इस ऊर्जा को महसूस करें. योर फेस इज रेडिएटिंग विद दिस एनर्जी. अपने चेहरे को ऊर्जावान महसूस करें. योर चिन, लोअर जॉज एंड ईयर लोब्स आर रिलैक्स्ड. आपकी ठोड़ी, जबड़े और कान एकदम रिलैक्स हो गए हैं. योर फेशियल मसल्स आर रिलैक्सिंग. योर लिप्स, नोज, आईज, आईब्रोज एंड फोरहेड आर रिलैक्स्ड. Your face is completely relaxed now. अब बहुत हल्के से अपना ध्यान अपने सर पर लाएं. सर को बिल्कुल ढीला कर दें. Your brain is relaxing. The neurons inside your brain are completely relaxed. किसी प्रकार का कोई तनाव नहीं. You are in a state of happiness and bliss. आप प्रसन्नता का अनुभव कर रहे हैं. अपने सर को बिल्कुल ढीला छोड़ के महसूस करें कि वो एकदम रिलैक्स हो गया है.
each and every cell of your body is now relaxed. The fibers, the nerves, even the blood drop is completely pure and relaxed. Now bring your attention to your pelvic area. We are doing cleaning now with closed eyes. हिप्स की जो हड्डियां हैं वहां पर अपना ध्यान लेके आए. महसूस करें गोल्डन लिक्विड उन हड्डियों में भरा हुआ है. योर पेल्विक बोन्स आर फिल्ड अप विद गोल्डन येलो लिक्विड एंड फील इट देयर. दिस गोल्डन लिक्विड इज नाउ मूविंग टू योर स्पाइन. अपनी रीढ़ की हड्डी की तरफ इस गोल्डन लिक्विड को बढ़ते हुए महसूस करें. आपकी रीढ़ की हड्डी की जितनी भी वर्टिब्राज हैं सब में इस गोल्डन येलो को बढ़ते हुए महसूस करें. यह ऊपर की ओर बढ़ रहा है. नाउ द वर्टिब्राज ऑफ योर बैकबोन आर कंप्लीटली फिल्ड अप विद दिस गोल्डन येलो लिक्विड. आपकी स्पाइनल कोड को जो प्रोटेक्ट करती हैं वर्टिब्राज वो पूरी तरह से इस गोल्डन येलो से भरी हुई हैं. एंड नाउ दे आर रीचिंग टू द शोल्डर ब्लेड्स. अपने कंधों पर इसे महसूस करें. कंधों की हड्डियों में इस गोल्डन येलो लिक्विड को बहता हुआ महसूस करें. गोल्डन येलो लिक्विड इज नाउ मूविंग टू योर हैंड्स बोन्स. आपके हाथों की जो हड्डियां हैं उसमें इसे महसूस करें. गोल्डन येलो लिक्विड इज मूविंग टू द बोन्स ऑफ योर हैंड्स रीचिंग टू द रिस्ट एंड टू योर फिंगर टिप्स. नाउ फील द गोल्डन येलो लिक्विड इन टू योर नेक एंड मूविंग अप टू योर स्कल. गर्दन से ऊपर बढ़ते हुए इसे अपनी सर के अंदर फील करें. अपनी खोपड़ी के अंदर फील करें. योर स्कल इज कंप्लीटली फिल्ड अप विद दिस गोल्डन येलो लिक्विड. फील इट इन योर होल स्केलेटन. अपने पूरे कंकाल में इसे महसूस करें. अपनी पूरी हड्डियों के ढांचे में इसे महसूस करें. Please don't force your mind, but yes, apply your willpower. Feel the golden yellow liquid flowing in the bones of your structure, the whole bones of your structure. Now bring your attention to the chest area. Divide your chest into four windows. इंटू फोर क्वाड्रेंट्स. चार हिस्सों में इसे डिवाइड करें. एक स्क्वायर बना के बीच में एक लाइन हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल ड्रॉ करें. द अपर लेफ्ट एंड द लोअर लेफ्ट. द अपर राइट एंड द लोअर राइट. जितनी भी तरह की नेगेटिविटीज हमने कलेक्ट की हैं हमारे अपर लेफ्ट कॉर्नर ऑफ द चेस्ट वो उसे ब्रश आउट करें. जैसे घर में झाड़ू लगाते हैं उस तरह से उसकी सफाई करें उस क्वाड्रेंट की. द अपर लेफ्ट क्वाड्रेंट वहां पे आपने ब्रश अप करना है पूरा. अप्लाई योर विल पावर बट डोंट स्ट्रेन योर हेड. ऑल नेगेटिविटीज ऑल कॉम्प्लेक्सिटीज इम्प्योरिटीज आर लीविंग यू फॉर एवर. फील इट. आपके चेस्ट के पार्ट में से ये जितनी भी नेगेटिविटीज हैं सब धुआं के रूप में पीछे से बैक साइड से बाहर निकल रही है. सेम थिंग इज हैपनिंग टू द लोअर लेफ्ट साइड ऑफ योर चेस्ट. ब्रश दिस एरिया. ऑल नेगेटिविटीज आर लीविंग यू फ्रॉम द बैक साइड.
इन द फॉर्म ऑफ स्मोक, महसूस करें कि सारी नेगेटिविटीज, सारा अंधकार, सारी जटिलताएं जो भी हमारे अंदर हैं, सब कमर के पीछे से धुआं के रूप में निकल रही हैं। फील योर अपर लेफ्ट पोर्शन ऑफ द चेस्ट इज वेरी मच क्लीन नाउ, द लोअर पोर्शन ऑफ द चेस्ट इज अगेन वेरी मच क्लीन नाउ, इट्स ऑल गोन। Move your attention to the right part of the chest, the upper right part of the chest. Brush this area, clean this area. जैसे घर की सफाई करते हैं झाड़ू से, बाहर निकाल रहे हैं सारा कूड़ा कचरा, जितना भी negative, सब negativity, grossness, everything is leaving my chest, the upper part of my chest. In the form of smoke, it's going out. Going out and going out. I can feel the lightness in the upper part of the right side of my chest. It's getting clean now. The lower portion of the right side of the chest, brush this area again. Iski safai karein acche se. All negativities are leaving you forever. Yes, it is happening. All negative aspects, all impurities, sari ashuddhataen, kali ma, sab bahar ja rahi hai. Now we can see the lower portion of the right part of my chest is again getting cleaned. Now bring your attention to the middle part of your chest. Beech wale portion pe chest pe dhyan leke aaye. अपनी चेस्ट को दो हिस्सों में डिवाइड करें एंड अगेन इसको सफाई करें. लेफ्ट साइड इज गेटिंग क्लीन, जो कुछ बचा कुचा है, नेगेटिविटी जो भी बची हुई है, दैट्स ऑल गोइंग आउट फ्रॉम द बैक साइड. लेफ्ट साइड में से सारा जो भी कुछ बचा कुचा नेगेटिविटी है, एवरीथिंग इज लीविंग यू इन द फॉर्म ऑफ स्मोक. Now bring your attention toward the right side. All negativities are leaving you forever. It's all going out from the back side in the form of smoke. Now we can see my chest is completely cleaned. I can connect myself with the source, with the God, Ishwar, Allah, जिनको भी मैं मानता हूँ, मानती हूँ, उनके हृदय से मेरे हृदय में एक दिव्य प्रकाश एंटर कर रहा है. The divine current is entering to my heart from the source. My heart is getting connected with the perfect guide on this planet Earth. Even I am getting connected to the source and getting energy from the perfect guide on this planet Earth. This divine current is now entering to my being. ये जो divine current है, दिव्य धारा जो अल्लाह ईश्वर के हृदय से आ रही है, वो मेरे हृदय में प्रवेश हो रही है और मेरे पूरे structure में फैल रही है. Feel it is spreading throughout my being, each and every part. My cells, my tissues, muscles, bones, even the single blood drop is filled up with purity, divinity, positivity. Take a deep breath and let go. महसूस करें कि आप पूरी तरह से प्योर हो चुके हैं. एक एक सेल, कोशिका, टिश्यूज, आपकी ब्लड की ड्रॉप, आपकी मसल्स, बोन्स एकदम क्लीन हो गई हैं. गिव दिस थॉट टू योरसेल्फ विद फर्म कन्विक्शन. यू आर गेटिंग प्योरर एंड प्योरर. My cells are becoming pure. I am filled up with positivity, with purity,
simplicity and with light. मेरे अंदर से सारी अशुद्धता निकल चुकी है और मैं शुद्धता से भरती जा रही हूं. मेरे अंदर से सारी डार्कनेस, सारा अंधकार निकल चुका है और मैं लाइट से भर गई हूं. जितनी भी ठोसता थी मेरे अंदर वो सब बाहर निकल चुकी है. नाउ आई एम फिल्ड अप विद सिंप्लिसिटी, सरलता से भर गई हूं. जस्ट बिलीव दिस थॉट. Each and every cell, fiber, nerves, blood drops, even the air particles which I am inhaling are getting very much pure, and my being is very much pure now. मैं पूरी तरह से पवित्र हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ. Now very lightly bring your attention to your heart. अपने हृदय पर अपने ध्यान को लाएं, अपने सर को बिल्कुल ढीला छोड़ दें. आप बहुत हल्का महसूस कर रही हैं. यू आर इनसाइड योर हार्ट. जस्ट ब्रिंग योर अटेंशन टू योर हार्ट. अपने हृदय पर अपना ध्यान लाएं, दिव्य प्रकाश को अपने हृदय में महसूस करें. फील द प्रेजेंस ऑफ डिवाइन लाइट इनसाइड योर हार्ट. एंड दिस डिवाइन लाइट इज अट्रैक्टिंग यू इनवर्ड्स. ये दिव्य प्रकाश आपको अंदर की ओर खींच रहा है. Stay in your heart. उस भगवान को, अल्लाह को धन्यवाद करें हृदय से, जिसने हमें ये पावर दी कि हम महसूस कर सकते हैं, हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं, अपने हृदय में उनको महसूस कर सकते हैं. Feel him inside your heart with a humble heart full of love. If I am getting some thoughts, अगर मुझे इधर उधर के कुछ विचार आ रहे हैं तो फिर से अपने माइंड को हल्के से अपने हृदय पर लेकर आए और अपने आप को याद दिलाएं कि मैं ध्यान कर रहा हूँ, ध्यान कर रही हूँ. उस दिव्य विचार पर, उस दिव्य लाइट पर, प्रकाश पर जो मेरे हृदय में है. Now heart full of love, with your heart full of gratitude and love, bring yourself back to the present moment. और धीरे से अपनी आंखें खोलें. That's all. So this is about the heartfulness, relaxation, meditation and cleaning process. अगर आप में से कोई अपने विचार शेयर करना चाहे तो kindly do it. I know it's getting very long process, so कुछ थक भी गए होंगे and we cannot expect कि एक दिन में हमें रिजल्ट मिलेगा. ये ऐसा ही है कि जब मैं चाहता हूँ कि मैं कुछ डोले शोले बनाऊ अपने, तो जिम जाने लगता हूँ, लेकिन एक दिन में तो मसल्स थकेंगी. When I come back, I feel tired. तो पहली बार जब हम आंख बंद करके बैठते हैं तो कई बार हमें बहुत ज्यादा लगता है कि अरे इट्स नॉट पॉसिबल फॉर मी.
ओके उत्कर्ष मौर्या यस मैम श्वेता मैम आई फील वेरी गुड वेरी रिलैक्स्ड वंडरफुल श्वेता दिस इज अ गुड एक्सपीरियंस यस ग्रेट सो दिस वे वी विल डू इट एंड यू नो आवर हार्टफुलनेस प्रैक्टिसेस आर अवेलेबल ऑन हार्टफुलनेस यूट्यूब ऑल्सो यू कैन पुट हार्टफुलनेस क्लीनिंग इट विल कम ऑन यूट्यूब एंड वी विल बी शेयरिंग हेयर ऑल्सो www ऑन heartfulness.org ये आप जा सकते हैं इसको सर्च कर सकते हैं और अगर आपको क्लीनिंग डालना है तो आप यूट्यूब में इसको डाल सकते हैं इसको आप डालेंगे आई फील रिलैक्स मोर फोकस्ड फीलिंग रिलैक्स वंडरफुल यू ऑल आर सेंसिटिव हार्टेड पीपल यू नो दैट्स वाई यू ऑल आर फीलिंग दिस दीज थिंग्स वंडरफुल I'm happy to see your responses. Heartfulness cleaning, heartfulness meditation, heartfulness meditation and relaxation. Everything is available. Okay, Ritika is asking, ma'am, what's the right time to do meditation? Can we do meditation after having meal? Right time of doing meditation is early in the morning. If it's possible for you, You can get up before the sunrise and fresh fruits okay apna baith jao pani peeke mood okay if possible I'm not saying you come on compulsion basis but if possible take a bath and then sit down otherwise you can just be fresh face apna wash kar lo aur uske baad you can sit down with prayers khana khane ke baad kai bar hame neend aati hai to aisa kare jab hamara pet thoda halka ho us waqt hum dhyan kare Okay. Ritika, I hope I am able to give you answer. Yeah. Swati is saying, feeling good, feeling so good, feel relaxed and calm. Ritika, thanks a lot, ma'am. Okay, bacha. Any other question? Hello. Yes. Yes, ma'am. When you were saying to keep your head, calm. ढीला छोड़ दें मैम मेरा हेड फॉल होने वाला था तो मतलब फिर मैं थोड़ा लेट गया ऐसे होने वाला था नीचे की तरफ हाँ मैम गिरने वाला था बिकॉज तो फिर मैं लेट गया मैम फिर आयुष एक चीज का ध्यान रखना है बच्चा की हार्टफुलनेस प्रैक्टिस को हम लेट के ना करें वो होता है कई बार हम जब डीप जाते हैं तो हमें लगता है कि आई एम अबाउट टू फॉल डाउन लेकिन वो गिरोगे नहीं आप गिरोगे नहीं लास्ट टाइम सेशन हुआ था सर ने जब कराया था तो मैम पीछे दीवार थी इस समय मैम सीधे बैठा था मैं चेयर पे करके तो फिर मुझे लेटना पड़ा हल्का सा तो इसीलिए ना हमें बहुत कंफर्टेबल जगह पे बैठना है इसलिए मैंने बोला था कि पिलोज वगैरह लगा लो या चेयर पे बैठ जाओ व्हेयरएवर यू आर सीटेड देयर शुड बी अ प्लेस वेयर यू कैन यू नो लीन टू सो ऑलवेज जस्ट सिट डाउन अ प्लेस वेयर यू आर मोस्ट कंफर्टेबल And we are not, you know, putting pressure towards कि आपका position कैसा होना चाहिए. You have to sit down with crossed legs or what? No. जो भी position आपको अच्छी लगे आप उसमें बैठ सकते हैं ठीक है Support लेके बैठो आगे से लेटना नहीं है ये एक instruction हम देना चाहते हैं आपको बच्चों कि लेटना नहीं है इसमें ठीक है Okay ma'am. Anything else? ma'am एक छोटी सी request थी ma'am, am I audible? Absolutely. Yes, you are audible. You can speak. Ma'am, yesterday when sir took the session, he had a small experiment where I was the volunteer and he asked me to do that 5-4-3-2-1 thing to basically make yourself or make oneself be one with the present moment. Ma'am, actually... is there any other method just like that? Because it was very helpful to me yesterday when I practiced it. And ma'am, is there any other methods just like this? Or I can read through the books to get more of such experiments? Ayush, as we move ahead, you will get to know a lot of processes in the same way as sir has told you yesterday. So let us not reveal all the pages in today's session. Let's have some mystery what is going to be there in the next sessions. And definitely you will come to know a lot of, you know, small secrets of life through these heartfulness sessions. I'm sure about it. Okay, ma'am. So
यू डाइजेस्ट दैट व्हाट यू गॉट यस्टरडे एंड व्हाट यू हैव रिसीव्ड टुडे. ओके मैम. वंडरफुल बच्चे. आई एम हैप्पी दैट यू आर इनक्यूजिटिव एंड यू आर यू नो यू वांट टू लर्न सो मेनी थिंग्स. ग्रेट. यस. यस्टरडे सर टोल्ड अबाउट दिस ग्राउंडिंग मेथड और इसका पर्पस ये था कि आपको ग्राउंडेड रहना है और आज भी आपने बताया कि मदर अर्थ से वी हैव टू टेक द एनर्जी. सो ग्राउंडेड रहना है, प्रेजेंट मोमेंट फोकस रखना है और जो भी एनर्जी है आपको तभी मिलेगी व्हेन यू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग इट. एक दिन में नहीं कुछ भी होगा. जो भी हम लोग ये प्रोग्राम करा रहे हैं या जो भी कोर्स आप पढ़ रहे हैं उसका पर्पस ये है कि आपको उस चीज को समझें जो एक जीवन की रियलिटी है. सिर्फ किताबों में पढ़ने से कुछ नहीं होता. स्ट्रेस मैनेजमेंट आपने पढ़ लिया, टेंशन मैनेजमेंट पढ़ लिया, बट आप उसको प्रैक्टिस कैसे करोगे. व्हेन योर माइंड इज क्वाइट, जब आपका माइंड खाली होगा तभी आपको कुछ नया मिलेगा. जैसे हमारे हाथ होते हैं ना, हाथ में भरा है कुछ, आपको नया नहीं मिलेगा. तो अपने माइंड की चीजें निकालो, नेगेटिविटी निकालो, क्लीन करो, देन यू विल गेट न्यू थिंग्स. और मुझे लगता है आज का एक्सपीरियंस सभी बच्चों को बहुत अच्छा रहा होगा. एंड यू कैन गिव योर फीडबैक. She is saying, I felt like something entered my heart and soft grass under my feet. Wow, Khushi. Mm-hmm. Something very nice. So, good. I just suggest you all to kindly make a diary. Or jo bhi sessions aap attend kar rahe hain na, uske baad wo diary mein likho apne experiences ko. Right? So, then you will get to know like kon kon se views aa rahe hain. Pooja Rawat is saying, ma'am, attendance form fill karne mein problem ho rahi hai. Okay. Please guide. What's the problem? You again just put the Google form of attendance in the chat box. Agar kuch problem hai to they can again fill it up. You want to say something? You and I am. Usme rakhna bhool gaye the. Party mein. Please mute. Muskan wants to mute yourself. That's all from my side, ma'am. So over to you, Dr. Nagma, who is giving the formal vote of thanks today. And Dr. Megha is there. She will be doing it. Dr. Megha, can I invite you for the vote of thanks, please? Yes, ma'am. Thank you so much, Ruchika, ma'am. Your title was Benefits of Meditation and Inner Connect. And you were really able to connect with ourselves. It was a very mesmerizing section, especially the last part. You not only first cleared our theoretical knowledge, but especially the last part, we were able to connect with ourselves. I know ki jinhone pehli baar kara hai unko thodi problem hui aur agar wo regular practice mein layenge matlab chhota sa ek session tha aur usne hame itni zyada benefit diya itna zyada relaxed mehsoos kiya so I suppose if we practice it regularly that will really be helpful for us. It was a very easy way of telling us itni important cheez aapne bahut hi saral bhasha mein aur bahut hi acche examples ke sath hame relate kar di. So thank you so much Ruchika ma'am. I would also like to thank Alok sir, Gitika ma'am, Srishti ma'am for joining us on this session and all the students and participants for being with us. Thank you so much, ma'am. Again, a special thanks to Pradhan ma'am for organizing this event. And kal ka session bhi bahut hi mesmerizing tha aur aaj ka bhi bahut mesmerizing tha. Bahut hi practical sessions the jo na keval humko theory se jod rahe the balki humko practical knowledge bhi de rahe hain. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Thanks a lot, ma'am, Megha ma'am. And I sincerely, from the core depth of my heart, on the behalf of the whole Heartfulness Institute, I would like to say thank you. And our prayers for each one of you for the growth and the success in life. And we wish you all should achieve the higher purpose in life, which is the evolution. So we all achieve it together. And bachcho, I must say this is a golden opportunity which is being provided to you by Lucknow University and the management, all the teachers. So please grab this opportunity sincerely. I must say sincerely, you just hook up onto it and you will definitely see a lot of benefits. In the coming time, which is really unprecedented and we do not know what may happen tomorrow, such practices will safeguard you, will protect you from something which is really uncertain and which is unknown to us.
सो अगर हम आज ही इन प्रैक्टिसेस को बहुत अच्छे से करने लगते हैं तो हम कल के लिए अपना जो फ्यूचर है उसको बहुत ही स्ट्रोंग बना रहे हैं. दिस इज माई हार्ट्स फीलिंग विच आई एम शेयरिंग विद ऑल ऑफ यू एंड दिस इज माई एक्सपीरियंस टू. With this note, I say thank you to each one of you, all the tangible and intangible forces who are present here. With a heartfelt thank you to each one of you. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you, Dr. Ruchika, for such a wonderful session. Really, आपने बहुत ही अच्छा session लिया और बहुत ही अच्छे तरह से हमारे बच्चों को समझाया. और I can swear your sincere बच्चे devotion and commitment for the noble cause. And thank you so much on behalf of University of Lucknow and my own behalf. Thank you. Thank you, Dr. Megha. Thank you, Dr. Nagma, Karambir, and all the teachers from different colleges who have attended this session. Dr. Alok Chaudhary, Dr. Srishti Srivastav, and Dr. Surabhi. Surabhi is there. And thank you, ma'am. Thank you, ma'am. It was a wonderful session, ma'am, especially the last part where we practiced the meditation technique. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Thank you, Karambirji, everyone, and all the JRFs or the students who have joined. Shivani, Madiha, Jitendra, and Jyoti. Everyone who has joined. Thank you so much. Thanks a lot. Thank you.